हेलो दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि खुद से NVMe SSD को कैसे इंस्टॉल करें अपने पीसी में। तो चलिए शुरू करते हैं। उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। एक स्क्रू ड्राइवर छोटा वाला, जैसे कि दिखा रहा होगा आपको, और 2 SSD जो मैं लाया हूँ ख़रीद के। एक है जेब्रोनिक्स की और एक है WD ब्लू SSD 500 GB। ये है 4.0। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम अपने दोनों स्लॉट खोलेंगे, जैसा आपको दिख रहा होगा। ये पहला स्लॉट खोल दिया हमने, ये दूसरा स्लॉट। ये इसके नीचे थर्मल पेस्ट होता है। याद रहे दोस्तों, जिसमें आपकी विंडो डली है उसको प्रोसेसर के पास लगाना है। हल्का सा दबा दें। बहुत आराम से करना है दोस्तों, नहीं तो SSD को नुकसान पहुंच सकता है। ये हमारी सेकंड जेब्रोनिक्स, ये हमारी स्टोरेज के काम में आएगी। सेम वैसे ही लगानी है इसे भी। ये लग गई। ठीक है दोस्तों, बस हमेशा याद रहे जिसमें विंडो है आपकी वो प्रोसेसर के पास लगेगी, अगर तुम्हें पूरी स्पीड चाहिए, बढ़िया स्पीड चाहिए तो। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं क्या स्पीड आ रही है पीसी ऑन करके।